घोड़ा टांगे वाला ते मैनू वाओ वाह वाह माई सूत्री बाटा मुल्तान दा उम्र हो गई साडी कौम नु कुटे दिया हुण जो ते अड्डे च लै वैसे ते तेरी रोजी बरसी हो चाहण वाला तेरे घर नहीं आवना लोकां भावे रक्षे ला लेन मेरी निभदी तू सटा भर रहा निभदी जो होई सारे वसेब नु पता है जेड़ा तुहाडे घर दा हाल आई ते काम ही घोड़े दा आई घर की आई या तू आवे या मैं हम जास्ता बालाई बस देख लो जाओ छोटा आज मिसाल वाला जेड़ा तेरू हर घंटे बाद चटवाइंदा बाबा जी मिसाल वाला छोटा चटवाया तो हिणक दोया तेरे चाचे दा घर ही तो टप गया आई सपीटे जावे जरा एक सपीट मारी मेरी कांड ते हाथ ला के आके बस बाबा पिछले आके आई कांड ते हाथ लाई रखे फेरे तू ना न करे ये तो तुसा मैनू बताया जाना तो मेरा दिल आता है एक दो फेरे और ही कर ना कीती रखे कर मैं आप जालिम नहीं मेरा तो हुन एडा वकार है मैं मीर तू हिणा मारा तेरे बाल ही आ दिन अबू आया बालन पता नहीं होंदा ठेकी खादे पियो दा ना आपस ही खड़े हैं मेरे चौके फेरे नाल थोड़ी रोजी बनदी भाई यो स्कूल वाला फेर है पीछे तो बुझे होंदा छोटा मुल्तान करीम चल गई है थानू कौन बाल है देख लो नियत अल्लाह गाजी मारदा ये नियत मैं तो नहीं माशा नाल राज लेना मैनू पता नहीं पिछली रात ले जुपना बस तू राज लेने ते मैं थोड़ी मेहनत करे ना हर कोई सामने दे मैं तेरी लत्ता ते तौलिए मारे दा वफादार है भाई जे तू वादी मेरी हिफाजत करे ना तेरा प्यो तो मेरे चिट्टा ना पटेंदा होए बस बाबे दियो बख्शंद नहीं रही तू जवान है तेरा मुंह तो ही लगा नहीं मैं मुंह मारा तो वसे भी तेन आख्या वेच वछेरा लुच्चे ही मैं नहीं भी कहता ना तो मैनू करोगना बंदे आके इन कई पई मार रहे घोड़े नु कई मार जाऊनी ताऊ सही चुली आई चुली आई ने मेरी हां तो ਤੁਹਾਡੇ घर बन गई है हालांकि जडन मैं आमी तो अथे एडी गरीबी है तुसा प्यो दा वरीना ना वे कर सकदे आज मेरी खट्टी चो अंदर छोरी दे साल गिरा पे होंदे मेरा सिर गेट ते लोन नहीं बनदा मैं के तू यू करनी हालांकि रात छुट्टा वेख लो मलका वाला दे कुटिंदा मैं रही हां तैनू कहे आखे आई हुंदे किले दा उतला सिरा वांचा मैं किदा इना करार करना है मेरा मिसाल है जो तेरा प्यो टुकर नाल खा गया बाबा बोल के चा खड़े ता हुन ढेर मिसाला रखे ढेर मिसाला रखे ये केड़ा बंदा है जेड़ा पिछली रात ले लेत चावण आया ते मेरा सामान वेखते आदा ते कडान बुलेंदा हुंदा ते तेरा ना नूर खां रखा कोई गल्ल आदा जे थादा है गई नूर खां आई गांडू जे पठान आई दा तेरा ना नूर खां तू खड़ता नूर खां तरा जे रोतना बनाउना तो होया ईमान नाल दा जण दे लिए ने कडान घर लेटन नहीं दिते ने ये हालत तेरी जात खच्चो रजदा पे तू मरे तू वेदा खड़े कोई लेट है कूली है पलाट बनवाए तेरे भाई पलाट भाई लगदे ने रात में आप री ते छोटे मूत्र वाली नाली ते झुट्टी लाई है ई में दादा गिला की करे थे नाल घा दे लाए भाई ना ताली मोठ मार के ने मुंह दे तो एर ना हिला कोई दुख सुख हो जावे तू लगा जावे पीछे मोठ कौन मरे सी कमला मेरा है मेरा जेड़ा घोड़ियां दी पारू मोठ मारे ओदा दिमाग च हो जांदा नहीं तू एक साडा कीमती जानवर है बिल्कुल अगर तन किन्ने पासे लाए नहीं गए कीमती हां तो वेख लो मेरा तो हुन एडा वकार है लोग ਤੁਹਾਡੇ घर नु एडा सडेंदे न तो जे तई पख दी फिर गट न लाओ आओ तई टुरदा ना
ਇਹ ਚੜਿਆ ਵਾਲੀ ਅੱਗ ਤਾਂ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਘਰ ਲੈ ਆਂਦੀ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਵਾਹ ਹੁਣ ਟੈਟ ਟੈਟ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਟੈਟ ਆ न तो आगे रही एक चाड़िया बजे आदो भाई बहन की टेप पे अप्लाई कर ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੀ ਇੱਕ ਵਧਾਈਏ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੀ ਇੱਕ ਝਾੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਝੜਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਵੱਡੀ ਆਈ बस तेरे अपने नसीब ਮੇਰੇ ਕੋਲ छोटियां दे तो चढ़ता रही ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿ ਵਧੀ ਜੈ ਜੈ ਮਾਂ ਭਾਈ